एक गरीब कुतिया सड़क के किनारे रहती थी। हर दिन लोग उसे पत्थर मारकर भगा देते थे। एक दिन उसे पता चला कि वह माँ बनने वाली है। उसने बहुत कोशिश की कि कहीं सुरक्षित जगह मिल जाए, लेकिन हर जगह से उसे भगा दिया गया। आखिर वह बारिश भरी रात में एक टूटे मकान के नीचे जाकर बैठ गई। वहीं उसने 3 छोटे छोटे बच्चों को जन्म दिया। ठंड और भूख से वह बहुत कमजोर हो गई थी, लेकिन फिर भी अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढने निकल पड़ी। सड़क पार करते वक्त एक गाड़ी ने उसे टक्कर मार दी। अगले दिन उसके बच्चे माँ की तलाश में रोते हुए उसी सड़क पर पहुंचे। उन्होंने माँ को चुप पड़ा देखा। बच्चे उसके पास जाकर उसे चाटने लगे, लेकिन माँ अब हमेशा के लिए सो चुकी थी। धीरे धीरे बारिश तेज हुई और माँ के साथ ही वो बच्चे भी ठंड से दम तोड़ दिए। अगर आप भी किसी भूखे जानवर को देखो तो उसे प्यार और खाना जरूर